वेलकम इन द एचके कुकिंग वर्ल्ड। और आज हम बनाने जा रहे हैं गाजर का हलवा, कैरेट हलवा, विंटर स्पेशल। और जो हमारी आज की रेसिपी है वो बहुत ही क्विक एंड इजी है, जो कि हम आज गाजर का हलवा बनाएंगे अपने प्रेशर कुकर में, जो कि 15 मिनट्स में रेडी हो जाएगा। जिसके लिए हमें चाहिए होगा 1 kg ग्रेटेड कैरेट, 1 बाउल शुगर, हाफ kg मिल्क, 2 टेबलस्पून ऑयल, 100 ग्राम्स मावा जिसे हम खोया भी कहते हैं, 3 टेबलस्पून कोकोनट पाउडर, 4 ग्रीन कार्डमम छोटी इलायची और 1 टीस्पून टूटी फ्रूटी। सिर्फ हमने इसे गार्निशिंग के लिए यूज़ करेंगे, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और ये हमने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं एज पर चॉइस, आप जो भी चाहें ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं। और आज की हम अपनी सिंपल रेसिपी स्टार्ट करते हैं। ये हमने अपना प्रेशर कुकर हीटअप कर लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे ऑयल। अब हमने इसमें ऐड कर दिए ग्रीन कार्डमम। जब तक कि लाइट ब्राउन नहीं हो जाती हम इसे फ्राई करेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे कैरेट, ग्रेटेड कैरेट। अब इसमें हमने कैरेट ऐड कर दिए। इसमें इसको अच्छे से मिलाएंगे और इसका 4 और 5 विसल आने तक बनाएंगे, कुक करेंगे। अब हमने इसका कैप लगा दिया है। अब इसे हम 4 और 5 विसल आने तक कुक करेंगे, ताकि हमारी जो कैरेट है अच्छे से कुक हो जाए और जो उसका वाटर है वो ड्राई हो जाए। अब हमारे गाजर अच्छे से कुक हो चुकी है। अब इसे हमने कुकर में से निकाल के कढ़ाई में कर लिया है। अब इसके आगे का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। अब इसमें ऐड हम करेंगे मिल्क। अभी इसमें हमने हाफ मिल्क ऐड किया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे अच्छे से अब कुक कर लेंगे जब तक कि हमारा मिल्क ड्राई नहीं हो जाता। अगर आप गाजर को कुकर में कुक कर लेंगे तो बहुत जल्दी कुक हो जाता है। इससे हमारा टाइम भी सेव होता है। इसलिए हमने अपनी गाजर को कुकर में पहले कुक कर लिया और अब इसे हम कढ़ाई में बना लेंगे। जब तक ये मिल्क ड्राई नहीं हो जाता हम इसे कुक करेंगे। आप देख रहे हैं कि हमारा मिल्क अब ड्राई हो रहा है। अब इसमें हम जो मिल्क हमने बचाया था वो भी ऐड कर देंगे। और इसे हमें अच्छे से कुक करना है जब तक कि हमारा मिल्क ड्राई नहीं हो जाता। अब हमारा मिल्क ड्राई होना स्टार्ट हो गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे शुगर। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसे हम जब तक कुक करेंगे जब तक कि ये ड्राई नहीं हो जाता। और अब इसमें हम ऐड करेंगे कोकोनट पाउडर, ताकि ये जल्दी ही ड्राई हो जाए। अब इसमें हमने ऐड कर दिया कोकोनट पाउडर और हमने थोड़ा सा कोकोनट पाउडर गार्निशिंग के लिए बचा लिया है। और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसे ऐड करने से जल्दी से ड्राई हो जाएगा और अच्छे से कुक हो जाएगा। अब हमारा गाजर का हलवा ड्राई होना स्टार्ट हो गया है।
अब इसमें हम ऐड करेंगे मावा। इसे हम मैश करके इसमें ऐड कर देंगे और अपने ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। अब इसमें हमने मावा और ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दिए। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमने अपने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स गार्निशिंग के लिए बचा लिए हैं। और अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और कुक करेंगे जब तक ये अच्छी तरह से ड्राई नहीं हो जाता और कुक नहीं हो जाता। अब हमारा गाजर का हलवा रेडी हो चुका है। अब इसकी हम प्लेटिंग करेंगे।